मजाक से हटके ये 3 सीक्रेट साउंड इफेक्ट वेबसाइट के बिना तुम्हारे शॉर्ट्स कभी वायरल नहीं होंगे, क्योंकि तुम्हारे शॉर्ट्स को प्रो बनाने के लिए ये तीनों वेबसाइट्स काफी हैं, जो कि 99% क्रिएटर्स को पता भी नहीं है। और तीनों में से आखिरी वाला सबसे बढ़िया और टोटली फ्री है, इसलिए मिस मत करना। बात है पहला वेबसाइट मिक्सकिट। यहाँ पे भर भर के बढ़िया साउंड इफेक्ट्स मिल जाएगा, जो कि तुम्हारे शॉर्ट्स को वायरल करने में हेल्प करेगा। और सेकंड वेबसाइट है फ्री साउंड। यहाँ से तुम भर भर के सिनेमैटिक साउंड इफेक्ट्स उठा सकते हो। और थर्ड वेबसाइट बहुत ही पॉपुलर है, पिन कमेंट में देख लेना।